ऐसी आवाजें जिन्हें सुनते ही पायलट की आत्मा बाहर आ जाती है। सबसे पहले ये एक वार्निंग अलार्म है, इसका मतलब एरोप्लेन ओवर स्पीड है और अभी अपनी स्पीड कम करनी होगी, नहीं तो कुछ भी हो सकता है। नेक्स्ट क्लाइंब, इसका मतलब होता है कि प्लेन बहुत ही नीचे उड़ रहा है या फिर सामने कुछ आ गया है तो जल्दी से ऊपर उड़ा लो। नेक्स्ट ये अलार्म तब बजता है जब प्लेन की विंग्स लिफ्ट लेना ही बंद कर दे, इसका मतलब अब प्लेन ऊपर नहीं जाएगा, सीधा नीचे। नेक्स्ट runway to shore, इसका मतलब होता है कि जिस रनवे पर ये प्लेन लैंड हो रहा है वो इसकी लैंडिंग के लिए बहुत छोटा है, तो जल्दी से वापस ऊपर ले लो, नहीं तो समझ रहे हो ना।